dear children, how are you all? I hope you all are staying happy and healthy. Yes, now your school has started. आपके schools खुल गए हैं and I hope you all are enjoying your schools, है ना? स्कूल में मज़ा आ रहा है, खूब सारी एक्टिविटीज़ कर रहे होंगे आप लोग, पढ़ाई भी कर रहे होंगे और घर आके थक जाते होंगे, उसके बाद रेस्ट करके फिर से पढ़ाई करते होंगे. वेरी गुड. तो स्कूल में तो बहुत मज़े आते हैं ना बच्चों, है ना? आप स्कूल को मिस कर रहे थे ना 2 साल से. सो अभी तो आपका स्कूल स्टार्ट हो गया है, तो खूब सारी मस्ती के साथ साथ पढ़ाई भी करना है. ओके तो बच्चों आज की क्लास में फोनेटिक साउंड सीखेंगे. ठीक है, आपको पता है देयर आर 26 लेटर्स इन इंग्लिश अल्फ़ाबेट, है ना? इंग्लिश अल्फ़ाबेट में 26 लेटर्स होते हैं और उनकी डिफरेंट साउंड्स होती हैं. कुछ बच्चे भूल गए होंगे, इसीलिए मैम उनको रिवाइज करवा रही है. ठीक है बेटा, तो फर्स्ट लेटर कौन सा होता है? ए, है ना? तो ए की साउंड क्या होती है? आ. क्या? व्हाट इज द साउंड ऑफ ए? आ. कैसे बोलते हो आप? ए सेज आ, एप्पल, एरो, है ना? तो इसी तरह से आज हम क्या सीखेंगे? सारे 26 लेटर्स की साउंड सीखेंगे, है ना? चलो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास. स्टार्ट द क्लास. तो हम स्टार्ट करते हैं. दिस इज द फर्स्ट लेटर कैपिटल ए एंड स्मॉल ए, है ना? दोनों का साउंड क्या होता है? ए सेज आ. क्या साउंड होता है ए का? आ. एप्पल, एप्पल. यस. और दूसरा लेटर है बी, कैपिटल बी स्मॉल बी, और इसका साउंड है बी सेज ब. क्या साउंड हो गया बी का? ब. द साउंड ऑफ बी इज ब. बॉल. बी फॉर बैट, बी फॉर बॉल. ओके. नेक्स्ट है सी. सी सेज क कैट, म्याऊ. सी सेज क कैट. तो सी का साउंड क्या हो गया? क. Cat, C-A-T, cat. D says dog. D का साउंड क्या हो गया बच्चों? ड. क्या हुआ D का साउंड? ड. Dog, है ना? फिर आया आपका E. E says elephant, है ना? छोटा सा बोलना है, शॉर्ट साउंड. F says for fan, है ना? F का साउंड क्या है? for fan. F के बाद क्या आता है? What comes after F? G. G says girl. तो G का साउंड क्या हो गया? ग. क्या हुआ G का साउंड? ग. राइट. फिर आया H. H says house. H का साउंड क्या है? ह. ठीक है, द साउंड ऑफ H इज ह. हाउस. देन कम्स I. I says इंक पॉट. I का साउंड क्या हो गया? छोटा I. ठीक है, और I says ink pot. Then comes J. The sound of J is J. J says jug. J says jug. Then comes J के बाद क्या आता है? K. K का साउंड क्या होता है? The sound of K is क. K says क kite. क्या हो गया K का साउंड? क. Then comes L. L says lion. Yes. तो L का साउंड क्या हो गया बच्चों? lion. Okay. Then comes M. M says mama monkey. तो M का साउंड क्या हुआ? म. फिर आया आपका N. N का साउंड है न.
nest. Na, nest. The sound of N is na. O का sound होता है o. O says o, ox, o, octopus. Okay. P says pa, parrot. तो P का sound क्या हो गया? प. ओके, के बाद आया Q और Q का साउंड होता है क्वा. क्वा, साथ में बोलना है क्वा. Q says क्वा, क्वा क्वा, क्वीन. फिर क्या आया? R. R का साउंड होता है र. R says र, rabbit. र, rose. फिर आया S is snake. स्नेक कैसे साउंड करता है? ऐसे करता है ना, तो S का साउंड क्या हो गया? स. ओके, देन कम्स T. T says t, टाइगर. ओके, फिर आया U. U says umbrella. U का साउंड क्या हो गया? अ. देन कम्स V. V का साउंड होता है व. V says व, van. देन कम्स W. W का साउंड व के साथ ह का भी साउंड आता है, ठीक है? व. ये V व है, ये व. W says व, well means कुआं, पानी निकालते हैं इसमें से, ठीक है बच्चों? देन कम्स X और X साउंड होता है X. आधा क और स. X is xylophone, ठीक है? देन Y. The sound of Y is y. Y says yak. Then comes Z. Z का साउंड होता है Z, ठीक है? Z says zebra. ओके, J का साउंड होता है ज और Z का साउंड होता है Z. ओके, Z का साउंड हो गया zebra. आई होप कि आप सबकी फोनिक साउंड क्लियर हो गई हैं. जो आपने सॉन्ग किया है उसको घर में रिवाइज करिए और अपनी स्टडी एंजॉय करिए. थैंक यू.